अस्सलाम वालेकुम गाइस। यार बड़ा अफसोस नाल मैं तो कोई गल दसना पिया कि मेरे को तोते नहीं आया कि उड़ गया, अपने पास ही आ गया था मेरे पास। वो दिखा रहा हूँ आपको यार, मर गया। ये तोता मैंने पकड़ा था जो आपको कहा था, ये है पूरा, ये मर गया। आज पता नहीं क्या हुआ है, कैसे मरा। ये इसकी टांगों का किसका मसला था, वही वाला पैरट है। आज अफसोस हुआ, ये तोता मर गया।